गुड मॉर्निंग माय डियर स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इंजन का कंप्रेशन टेस्ट कैसे करते हैं, जिससे आप इंजन को बिना खोले इंजन की स्थिति का पता लगा सकते हैं कि पिस्टन रिंग कैसे हैं, वाल्व की शीट कैसे है। तो उसके लिए हम एक इंजन का कंप्रेशन टेस्ट करते हैं, जिससे हमें पिस्टन रिंग का और वाल्व शीट का जो है वो पता लग जाता है कि कहीं लीकेज तो नहीं हो रही है। तो इसके लिए हम कंप्रेशन टेस्ट करते हैं। तो कंप्रेशन टेस्ट करने के लिए सबसे पहले हम इंजन को कम से कम 10 मिनट तक स्टार्ट करेंगे। तो स्टार्ट करने के लिए जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया है कि कैसे इसको स्टार्ट करते हैं। इसके लिए आपने इस डीकंप्रेसर लीवर को ऊपर उठाना है और फिर इंजन को स्टार्ट करना है। और इंजन को लगभग 10 या 15 मिनट तक जो है वो स्टार्ट करना है। लगभग 10 मिनट इंजन को स्टार्ट करने के बाद आपने इंजन को बंद कर देना है और उसके बाद आपने इस इंजेक्टर को खोलना है। ये जो इंजन है, ये इंजन है सिंगल सिलेंडर इंजन। अगर आपने मल्टी सिलेंडर इंजन का कंप्रेशन टेस्ट करना है तो सीरियल नंबर से पहले 1 नंबर की इंजेक्टर को खोलेंगे। अगर डीजल इंजन है तो इंजेक्टर को खोलेंगे और अगर पेट्रोल इंजन है तो स्पार्क प्लग को खोलेंगे। यह हमारा सिंगल सिलेंडर इंजन है, इसलिए हम इसमें एक ही इंजेक्टर लगी हुई है। इस इंजेक्टर को खोलेंगे और वहाँ पर हम कंप्रेशन गेज को फिट करेंगे। इसको खोलेंगे। ये 17 नंबर का नट और ये 13 नंबर के नट खोलने के बाद जो है वो आपने इंजेक्टर को जो है वो बाहर निकाल लेना है। और इसकी जगह जो है वो आपने कंप्रेशन गेज को फिट करना है। ये आपकी कंप्रेशन गेज है, इसको आपने जो है वो यहाँ पर फिट करना है और इसके नट जो है वो लगाने हैं और फिर उसको टाइट कर देना है। इस कंप्रेशन गेज के अडाप्टर को इंजेक्टर वाली जगह में फिट करने के बाद ये आपकी कंप्रेशन गेज है। उसके बाद आपने जो है वो इंजन को हैंडल से या सेल्फ से घुमाना है और तब तक घुमाना है जब तक ये सुई जो है वो अपनी जगह से हिल नहीं जाती। तो यहाँ पर जब हिलेगी तो जो कंप्रेशन बनेगा वो इंजेक्टर वाली जगह से जो है इस कंप्रेशन गेज में आएगा और ये हमें बताएगा कि इस इंजन का कंप्रेशन जो है, प्रेशर जो है वो कितना है। अभी ये इंजन के मैन्युफैक्चरर के अनुसार होना चाहिए। जब इंजन चल जाता है 1 साल या 2 साल चल जाता है तो ये कंप्रेशन जो है वो नए इंजन के मुकाबले में कम हो जाता है, क्योंकि पिस्टन रिंग घिस जाते हैं और पिस्टन रिंग घिस जाने की वजह से जो कंप्रेशन में जो हवा होती है वो पिस्टन रिंग के घिस जाने से कंबस्टन चैम्बर में लीक हो जाती है, जिसको हम गैसों का ब्लो बाई होना कहते हैं। ठीक है, अगर ये प्रेशर कम हो गया है तो इसके 2 कारण हो सकते हैं कि या तो पिस्टन रिंग घिस गए हैं या वाल्व शीट घिस गई है। और अगर ये कंप्रेशन प्रेशर बताए हुए प्रेशर से ज़्यादा आता है तो इसका मतलब है कि कंबस्टन चैम्बर के अंदर जो है वो
कार्बन जमा हो गई है और पिस्टन रिंग के बीच में भी कार्बन जमा हो रही है, जिसकी वजह से कंप्रेशन प्रेशर जो है वो ज़्यादा दिखाता है। तो ज़्यादा दिखाने की कंडीशन में हमें इंजन को डीकार्बोनाइज करना होता है, जो हमने एक पिछले वीडियो में भी आपको करके दिखाया था। इसके ऊपर हमने स्पेशल एक वीडियो बनाया है, तो उसको लिए जब हम इसका लिंक जो है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं कि सिलेंडर हेड को कैसे डीकार्बोनाइज करते हैं। तो अभी हम सेल्फ से, अगर आपका सेल्फ स्टार्टर वाला इंजन है तो आपने सेल्फ से घुमाना है, और हैंडल से है तो आपने हैंडल से इंजन को घुमाना है, और यहाँ पर इंजन को घुमाना है। और जब इस जगह से आपकी एयर निकलेगी, ये जो छेद दिख रहा है आपको, यहाँ से एयर निकलेगी, और फिर जब आप घुमा रहे हैं या सेल्फ से घुमा रहे हैं तो आपने एकदम से इस स्क्रू को जो है वो टाइट कर देना है, ताकि हवा का जो प्रेशर है वो यहाँ की बजाय इस गेज में जाए। तो अभी आप देखेंगे कि जैसे हम इंजन को घुमाएंगे और इसको टाइट करेंगे तो आपकी गेज का प्रेशर जो है वो यहाँ पर बताएगा। अभी आप देख रहे हैं यहाँ से हवा निकल रही है, और जैसे मैं इसको बंद करूँगा, अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर गेज में, अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर ये 9 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर जो है वो इसमें इस इंजन का दिखा रहा है। ये इंजन हमारा नया है, जब इंजन पुराना हो जाएगा तो ये 5 मीटर kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर अगर दिखाता है तो इसका मतलब आपका इसके रिंग जो हैं वो कमज़ोर पड़ गए हैं। तो ये चीज़ चेक करने के लिए अब इसका जो रिंग है, जो कंप्रेशन है, अगर मान लो हम इसका कंप्रेशन जो है वो साल के बाद चेक करते हैं और इसका कंप्रेशन जो है वो 5 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर आता है, तो इसका मतलब है कि आपके रिंग जो है वो घिस गए हैं। ये कन्फर्म करने के लिए आपका जो कंप्रेशन है वो 2 जगह से लीक होता है। एक पिस्टन रिंग के घिस जाने से, जिसको हम ब्लो बाई कहते हैं गैसों का, और दूसरी जगह होती है हमारी वाल्व की शीट। ये चेक करने के लिए कि पिस्टन का जो कंप्रेशन है वो पिस्टन रिंग से लीक हो रहा है या वाल्व की शीट से लीक हो रहा है, इसके लिए हम जो है वेट टेस्ट करते हैं। तो वेट टेस्ट करने के लिए हम इसको खोलेंगे, इंजेक्टर कंप्रेशन गेज को खोलेंगे, और उस जगह से जो है ऑयल की पिचकारी जो है वो सिलेंडर के ऊपर जो है वो डालेंगे। इसके बाद हम इस कंप्रेशन गेज को बाहर निकालेंगे और इस जगह से जो है ऑयल कैन से ऑयल की पिचकारी जो है वो सिलेंडर के ऊपर लगाएंगे। ऑयल की पिचकारी लगाने से होता क्या है कि अगर आपके पिस्टन रिंग घिस गए हैं तो उस पिस्टन रिंग वाली जगह में ये थोड़ी सी सील जो है वो बना लेंगे। जैसे हमारा पहला कंप्रेशन आया था 10 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर, अगर वो 10 की बजाय 11 हो जाता है तो इसका मतलब हमारे पिस्टन रिंग जो है वो घिस गए हैं। और अगर वो 10 ही रहता है तो इसका मतलब हमारे पिस्टन रिंग जो है वो ठीक है। और कंप्रेशन कहाँ से लीक हो रहा है? वाल्व की सीट से। तो उस कंडीशन में हमने रिंग चेंज नहीं करने हैं, उस कंडीशन में हमने सिलेंडर के हेड को डीकार्बोनाइज करना है और नई शीट को जो है वो बनाना है। यानी शीट जो है वो, जो शीट की जगह से कंप्रेशन लीक हो रहा है उसको जो है वो हमने रिपेयर करना है। जैसे मैंने पहले बताया कि 2 जगह से ही कंप्रेशन लीक होता है, एक पिस्टन रिंग से और दूसरा वाल्व की शीट से। अगर उसके बाद हम पिचकारी डाल के चेक करेंगे, अगर थोड़ा सा कंप्रेशन जो है वो बढ़ जाता है, क्योंकि वो जो ऑयल फेंका हमने वो पिस्टन की दीवारों में लग गया और सिलेंडर पिस्टन की रिंग में भी लग गया। अगर बढ़ता है पहले से तो अब इसका मतलब है हमारे रिंग जो हैं वो घिस गए हैं, उस कंडीशन में हमने रिंग चेंज करनी है। अगर नहीं बढ़ता है, उतना ही रहता है, तो इसका मतलब हमारे रिंग ठीक है और सिलेंडर जो आपका कंप्रेशन है वो कहाँ से लीक हो रहा है? पिस्टन की सिलेंडर जो आपके वाल्व हैं उनकी सीट से। तो अभी हम दोबारा जो है इसको लगा कर देखेंगे कंप्रेशन गेज को। ये जैसा मैंने पहले बताया आपको कि ये रिंग जो है वो आपके हमारा इंजन जो है वो नया है, इसलिए इसमें इतना फ़र्क नहीं दिखाएगा। लेकिन अगर आप किसी यूज्ड इंजन का कंप्रेशन टेस्ट कर रहे हैं तो उसमें जो है वो फ़र्क आपको दिखेगा।
अब आपने गेज को जो है वो दोबारा इंजेक्टर वाली जगह में फिट करना है ऑयल कैन से ऑयल डालने के बाद। और फिर आपने, अगर आपका सेल्फ स्टार्टर का इंजन है तो सेल्फ से आपने इंजन को घुमाना है, और अगर हैंडल वाला इंजन है तो हैंडल से आपने इंजन को घुमाना है, और इस नट को थोड़ा सा लूज़ रखना है और फिर एकदम से बंद करना है ताकि आपका जो प्रेशर है वो गेज में दिखाई दे। अभी आप देख रहे हैं यहाँ से प्रेशर आपका निकल रहा है, ये मेरे अंगूठे के पास से, और एकदम आपने बंद करना है। तो अभी आप देख रहे हैं कि हमारा प्रेशर जो है वो 10 मीटर केजी हो गया है, यानी कि थोड़ा सा प्रेशर जो है हमारा पहले से बढ़ा है। तो इसका मतलब कि जो हमने ऑयल डाला है उसकी वजह से हमारा थोड़ा सा प्रेशर जो है वो बढ़ा है। अगर हमारा प्रेशर बढ़ता है तो इसका मतलब है, ये तो बिल्कुल माइनर आपका बढ़ रहा है, इसलिए आपको ऑयल का डालने का प्रभाव जो है वो यहाँ पर दिख रहा है, क्योंकि पहले जो पिस्टन रिंग थे वो सूखे थे। अभी जब हमने ऑयल डाला तो जहाँ से थोड़ा बहुत अगर लीक हो रहा होगा वो उसने कवर कर लिया, इसकी वजह से थोड़ा सा प्रेशर जो है वो यहाँ पर बढ़ गया है। लेकिन अगर ज़्यादा फर्क आता है इसमें तो इसका मतलब आपके पिस्टन रिंग जो है वो घिस गए हैं, तो आपने पिस्टन के रिंग जो है वो चेंज करने हैं। अगर आपका प्रेशर उतना ही रहता है जितना ड्राई टेस्ट में था और वेट में भी उतना ही रहता है, तो इसका मतलब आपका कंप्रेशन तो आपका कम हुआ है, कंप्रेशन प्रेशर तो कम हुआ है, लेकिन वो कहाँ से लीक कर रहा है, वाल्व की सीट से। तो इस तरह से हम कंप्रेशन टेस्ट से इंजन को बिना खोले जो है वो इंजन की पिस्टन रिंग और वाल्व सीट का पता लगा सकते हैं कि वो खराब तो नहीं हो गई है। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।